हेलो गाइज, कैसे हो आप लोग। आप सब जानते हैं कि आजकल डॉक्यूमेंट्री वीडियोस काफी ट्रेंडिंग में चल रहा है। और डॉक्यूमेंट्री वीडियो में वीडियो एडिटिंग तभी अच्छा लगता है जब उसमें अच्छा साउंड इफेक्ट हो। साउंड इफेक्ट आपके व्यूवर्स का अटेंशन ग्रैब करने में बहुत ज्यादा हेल्प करता है और साउंड इफेक्ट एक इमोशनल कनेक्शन बनाता है व्यूवर्स के साथ। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको टॉप 10 साउंड इफेक्ट बताऊंगा जो आपकी वीडियो को एक प्रोफेशनल की तरह एडिट करने में हेल्प करेगी। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये थी टॉप 10 साउंड इफेक्ट जो डॉक्यूमेंट्री वीडियोस में यूज होती है। साउंड इफेक्ट्स के बिना डॉक्यूमेंट्री वीडियोस अधूरी लगती है। ये स्मॉल डिटेल होते हैं जो स्टोरी को जिंदा रखते हैं और ऑडियंस को सीन का पार्ट बना देते हैं। तो होप करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज कमेंट करके बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।